नंबर 1 दोस्तों, आमतौर पर एक छोटी नस्ल के डॉग बड़ी नस्ल की डॉग की तुलना में अधिक समय तक जीवित रहते हैं। फैक्ट नंबर 2 दोस्तों, एक पेगे के फेफड़े उसके शरीर के हिसाब से बहुत छोटे होते हैं। फैक्ट नंबर 3 दोस्तों, डेनमार्क एक ऐसा देश है जहाँ पर ह्यूमन पॉपुलेशन से 2 गुना ज्यादा सुअर की पॉपुलेशन है। फैक्ट नंबर 4 दोस्तों, ज्यादातर मछलियों के पूरे शरीर पर स्वाद तंत्रिकाएं पाई जाती हैं जो उन्हें टेस्ट फील कराती हैं। फैक्ट नंबर 5 दोस्तों, नॉर्थ अमेरिका में काली बिल्ली को देखना अशुभ माना जाता है और जबकि ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और जापान में काली बिल्ली को देखना शुभ संकेत माना जाता है।